निकल जा मेरे घर से। तू किसी काम का नहीं, सिर्फ दारू पीकर पड़ा रहता है। दोबारा घर में कदम मत रखना। बेटा घर चल, तेरा काका तो कुछ भी बोलता है। नहीं माँ, अब मैं शहर जाकर बड़ा आदमी बनकर ही वापस आऊंगा। A few years later. Pull up like a shade, chauffeur cars, tailor suits, the kind of pair. I'm a motherfucking millionaire. Foreign degrees. बाहर आओ माँ, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया। अरे वाह, मेरा प्यारा भतीजा आया है रे। काका, मेरी माँ कहाँ है? तेरी माँ तो 2 साल पहले ही निपट गया रे।